तो गाइस पहली बार मैं अपना वॉइस रिवील कर रहा हूँ। ये मेरा घर है। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। देखो गाइस, ये है क्रिस का बिस्किट। क्रिस क्रिस देखो कैसे भाग के आ गया साला, भूख कहीं का क्रिस। तो हम इसको खाने देने वाले हैं। ये रहा इसका बिस्किट और हम इसको खाना देंगे। खाना खाना खाना। ओ भाई खा ले, खा जा। अबे काट डालेगा यार, पहले ही जान चुका है। तो मैं यहाँ पर इसका बिस्किट, अबे ये तो खुद चढ़ गया साला। कुत्ते उतर कुत्ते। तो गाइस मैं इसका बिस्किट यहाँ पर रख चुका हूँ और ये पागल हो गया है। गाइस ये पागल हो गया है। गाइस ये खाने के लिए पागल हो गया है, दिमाग लगा रहा है गाइस। अरे भाई साहब अरे भाई क्या कर रहा है यार क्रिस के बच्चे। गाइस एक बिस्किट रह गया है, कैसे खाता है देखते हैं। अबे खा गया साले, मोटे गेंडे, साले कुत्ते मोटे। अबे